आपको आज दही वाला नमकीन वाला रशियन सैलेड बनाना सिखाऊंगी। जब हम छोटे थे हमारे फादर हमारे लिए बनाया करते थे। एवरी संडे मम्मी को खाने से छुट्टी दे दिया करते थे और वो खुद हमारे लिए खाना बनाते थे। और वो उनकी रशियन सैलेड बहुत मनपसंद की होती है ये वाली, और उन्हीं की याद में उन्हीं की रेसिपी आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए चलते हैं रेसिपी के चलते हैं इंग्रेडिएंट्स के साथ। ये मैंने लिए है आधा किलो दही, ये 2 छोटे चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, ये 2 छोटे चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, ये 2-3 चम्मच छोटे नमक और 2 चम्मच छोटे राई, मीडियम साइज़ प्याज छोटे छोटे कटे हुए, छोटा खीरा मीडियम साइज़ का कटा हुआ छोटे छोटे, 2-3 छोटे हरी मिर्च, ये छोटा मीडियम आलू उबला हुआ दरदरा मैश किया है, ये हरा धनिया थोड़ा सा, ये हरा पुदीना, ये कड़ी पत्ता तड़के के लिए, ये चुकंदर बीटरूट, इसको मैंने 2-3 मिनट सौटे किया हुआ है। चलिए आपको दिखाती हूँ कैसे मिक्स करना है। ये दही जो मैंने लिया है इसको हम थोड़ा सा बीट करेंगे ताकि ये गांठें ना हो, और बहुत थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए। अगर आपको लगे कि दही आपका थोड़ा थिक है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर सकते हैं। ये मेरे लिए मेरा दही बिल्कुल सही है। ये आपने बीट कर लिया है दही को। अब इसके बाद हम ये सारे सैलेड और मसाले डालेंगे। ये हमारी मिक्सिंग हो गई है। अब हम इसको साइड में रखेंगे और हम अब इसको तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए ये हमने राई ले ली है 2 चम्मच और 2-3 स्टेम कड़ी पत्ता और 2 चम्मच रिफाइंड ऑयल। ये मैं आपको पहले मसाले में दिखा चुकी हूँ। अब हम तड़का लगाएंगे इसको। चलिए ये मैंने राई और कड़ी पत्ता का तड़का बनाया था और ये मैंने ये रशियन सैलेड के ऊपर डाल दिया। ये अब रेडी है खाने के लिए। आप लंच में या डिनर में आप इसको परोस सकते हो खाने के साथ, या आप इसको ऐसे भी खा सकते हो। और जब आप खाने से पहले इसको मिक्स कर लेना। आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू।